को सुन करके परशुराम जी वहां पहुंच जाते हैं। परशुराम जी को देख करके सभी राजागण भाग जाते हैं। मैं अपनी बेटी सीता का स्वयंवर रचा था। मैंने यह प्रतिज्ञा ली थी, जो इस धनु को तोड़ेगा वहीं से मेरी बेटी का स्वयंवर होगा। परशुराम जी तड़पते रहते हैं। राजा जनक जी शांत होकर खड़े हो गए, क्योंकि परशुराम जी को देख करके महाराजा जनक जी भी डर गए। लेकिन परशुराम जी की बात सुन करके लक्ष्मण जी से नहीं रह गया। कोई भी राजा यहाँ से जीवित नहीं जाएगा। दी तोड़ तनुया बहुत
मोह